तो राम राम भाई मित्र, मैं आपका भाई तितर। तो आप सभी कैसे हो? उम्मीद करता हूँ आप सभी मस्त होगे और स्वस्थ होगे। तो यूट्यूब पर और इंस्टाग्राम पर आजकल वीडियो चल रही हैं बंदर की। मंकी बंदर ब्लॉग बना रहा है, केदारनाथ जा रहा है घूमने के लिए, हरिद्वार जा रहा है, हल्की पौड़ी स्नान कर रहा है।